हेलो स्टूडेंट्स, वंस अगेन यू आर मोस्ट वेलकम हियर। दिस टाइम वी आर गोइंग टू स्टार्ट द सेकेंड चैप्टर फ्रॉम ज्योग्राफी सेक्शन, दैट इज फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेस। एज इन द लास्ट चैप्टर यू हैव ऑलरेडी रेड रिलेटेड टू दिस चैप्टर, एंड हियर अगेन यू हैव टू फोकस रिलेटेड टू द रिसोर्सेस। नाउ यू नो वेरी वेल that flora and fauna, this is the special words for these resources, related to these resources, forest and wildlife, and without it, it is impossible that we can maintain a good relationship in our environment. Let's see, we share this planet with the millions of other living beings, starting from microorganism and bacteria. Very well you know that our planet has millions of other living bacterias, living beings, bacterias, microorganisms, lichens to banyan trees, elephants and bluebells. Means these are the different varieties which lives on this earth. This entire habitat that we live in has immense biodiversity. And in this entire habitat which lives on this earth, there has also a great biodiversity. We humans, along with all living organisms, form a complex web of ecological system in which we are only a part and very much dependent on this system for our own existence. And you know here that we human also live along with all the living organism, and there is a good ecological system on this earth. We are also part of it, and many varieties dependent on each other in this system for their own existence, for their own survival. For example, the plants, animals, microorganism recreate the quality of the air we breathe, the water we drink, and the soil that produces our food, without which we cannot survive. For example, you can see here that the plants, animal, microorganisms, every creatures and plants, they also recreate the quality of the air we breathe here, very comfortably, and also it make good the air, the water, the soil, and we are able to survive here properly. Forest also play a key role in the ecological system, as these are also the primary producer on which all other living beings depends. When we talk about the different varieties on this earth of the animals, creatures, along with them, forest also plays a very important role in our ecological system, and our primary producers are also dependent on forest, as they use it for their survival. Now, flora and fauna in India. If you look around, you will be able to find that there are some animals and plants which are unique in your area. When we look around us, we are able to find many varieties of plants, animals in our locality. And in fact, India is one of the world's richest country in terms of its vast area of biological diversity, and has nearly 8% of the total number of species in the world. Whenever you talk about India's condition, India's
varieties of animals and trees. We find out here that we have great biological diversity, and nearly 8% of the total number of species in the world are also found here. When you will estimate it, the number will be total 1.6 million. So this is possibly twice or thrice the number yet to be discovered. Okay. You have already studied in detail about extent and variety of forest and wildlife resources in India. Means last class में भी जो है हम वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेस फॉरेस्ट आदि के बारे में पढ़ चुके हैं, एंड यू मे हैव रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस रिसोर्सेस इन आवर डेली लाइफ. हमारे डेली लाइफ में इनका रिसोर्सेस का क्या वैल्यूएशन है, इस चीज़ को भी हम जान चुके हैं. दिस डाइवर्स फ्लोरा एंड फना आर सो वेल इंटीग्रेटेड इन आवर डेली लाइफ दैट वी टेक दिस फॉर ग्रांटेड, बट लेटली दे आर अंडर ग्रेट स्ट्रेस मेनली ड्यू टू इनसेंसिटिविटी टू आवर इन्वायरमेंट. फ्लोरा और फना जो हैं ये हमारी डेली लाइफ से काफ़ी ये अटैच्ड हैं, और बहुत सारी इनसेंसिटिविटी जो हमारी इन्वायरमेंट में है इसमें एक ग्रेट स्ट्रेस लाने का काम करते हैं. और कुछ यहाँ पे इम्पोर्टेंट टॉपिक हमारे लिए है कि अगर हम बात करें तो हमारे कुल कंट्री में जो है 81,000 स्पीसीज फाना के और 47,000 स्पीसीज जो हैं फ्लोरा के पाए जाते हैं, जिसमें एस्टिमेटेड जो 47,000 प्लांट्स स्पीसीज हैं और 15,000 फ्लावरिंग स्पीसीज जो हैं ये इंडिजनस हैं, इंडिया में इंडिजनस क्वालिटी के हैं. सम एस्टिमेट सजेस्ट दैट एटलीस्ट 10% ऑफ इंडियाज रिकॉर्ड वाइल्ड फ्लोरा एंड 20% ऑफ इट्स मैमल्स आर ऑन द कैटेगराइज्ड ऑन द थ्रेटेंड लिस्ट. मेनी ऑफ दिज वुड नाउ बी कैटेगराइज एज क्रिटिकल. कुछ एस्टिमेट ऐसे भी निकले हैं जिसमें ये पता चलता है कि इंडिया का जो टोटल रिकॉर्ड है फ्लोरा और फना का, इसमें 20% जो मैमल्स वो अंदर ही अभी थ्रेटनिंग कर रहे हैं, और कुछ जो है चीता, पिंक हेडेड डक, माउंटेन क्विल, फॉरेस्ट स्पॉटेड ऑर्किड प्लांट्स, मधुका, वैरायटी ऑफ महुआ, होब्राडिया, हिपन, हेप्टानोरन और टाइप ऑफ ग्रास. इनफैक्ट नो वन से हाउ मेनी स्पीसीज मे हैव ऑलरेडी बीन लॉस्ट. टुडे वी ऑनली टॉक ऑफ द लार्जर एंड मोर विजिबल एनिमल्स एंड प्लांट्स दैट हैव बिकम एक्सटिंक्ट, बट व्हाट अबाउट स्मॉलर एनिमल्स लाइक इंसेक्ट एंड प्लांट्स. तो ये इतनी सारी जो नेम अभी यहाँ पे आपको बताया गया, इससे सारे यहाँ पे विलुप्त होने के कगार पर हैं, तो मैक्सिमम यहाँ से विलुप्त होने के कगार पर, चाहे वो कुछ एनिमल्स की बात हो चाहे ग्रास की बात हो. ओके, नाउ वी हैव टू स्टार्ट टू वैनिशिंग फॉरेस्ट, ऐसे फॉरेस्ट जो बिल्कुल वैनिश होने वाले हैं, डस्ट्राय होने के कगार पर हैं. द डायमेंशन ऑफ डिफॉरेस्टेशन इन इंडिया आर स्टेगरिंग, एंड द फॉरेस्ट कवर इन द कंट्री एस्टिमेटेड एट 6,37,293 स्क्वायर किलोमीटर, विच इज 19.39% ऑफ द टोटल जियोग्राफिकल एरिया. डेंस फॉरेस्ट 11.48%, ओपन फॉरेस्ट 7.76%, एंड मैंग्रोव 0.15%, अकॉर्डिंग टू द स्टेट ऑफ रॉबर्ट फॉरेस्ट रिपोर्ट 1999. द डेंस फॉरेस्ट कवर हैज इंक्रीज्ड बाई 10,000
98 square kilometers since 1997. Students, here when we talk about the vanishing trees, vanishing forest, we will see here that the deforestation is the chief cause here for the reducing of the plants. And this time the total number of forest in our country is about 6,37,293 किलोमीटर, जो कि कुल का 19% समथिंग है. और जोग्राफिकल एरिया जो इसमें 11.948% जो टोटल है, 11.48% जो है डेंस फॉरेस्ट है, और बाकी 7.76% जो है ओपन फॉरेस्ट है, जिसमें 0.15% जो है मैंग्रोव फॉरेस्ट भी इसमें होता है. ओके, नाउ नाउ वी सी हियर दैट द हाउएवर दिस अपरेंट इंक्रीज इन द फॉरेस्ट कवर इज ड्यू टू प्लांटेशन बाई डिफरेंट एजेंसीज एंड द स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट डजेंट differentiate between natural forest and plantation. So therefore these reports fail to deliver. Let us now understand the different categories of existing plants and animal species based on the International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, IUCN. IUCN jo yahan pe international यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर और नेचुरल रिसोर्सेज के लिए बना हुआ है. इससे जो है हम इनकी कुछ क्लासिफिकेशन को देख सकते हैं, जो क्लासिफाई किया गया हम उसको देख सकते हैं, उसको रीड कर सकते हैं, और जो भी इसकी क्लासिफिकेशन हुई उन सारी क्लासिफिकेशन को हम यहाँ से चेक कर सकते हैं, उसको जो है ऑब्जर्व हम कर सकते हैं. अब क्लासिफाई करने के लिए जो है हमारे पास नॉर्मल स्पीसीज, इंडेंजर्ड स्पीसीज, वल्नरेबल स्पीसीज, रेयर स्पीसीज, इंडेमिक स्पीसीज, एक्सटिंक्ट स्पीसीज, मीन्स इस सारे टाइप के जो स्पीसीज के जो यहाँ पे हमको नाम दिए हुए हैं, वी हैव टू रीड ऑल दिस स्पीसीज अंडर दिस टॉपिक हियर एंड वन बाय वन वी हैव टू रीड. फर्स्ट ऑफ ऑल यू सी नॉर्मल स्पीसीज. नॉर्मल स्पीसीज स्टूडेंट्स वही होते हैं स्पीसीज हुज पॉपुलेशन लेवल्स आर कंसीडर्ड, जिनका जो पॉपुलेशन लेवल है वो कंसीडर्ड किया जाता है टू बी नॉर्मल फॉर देयर सर्वाइवल, जिनकी नॉर्मल लेवल पे उनके सर्वाइवल कंसीडर किया जाता है. जैसे कुछ कैटल हैं, साल, पाइन्स, रोडेंट्स, ये सब ट्रीज जो हैं. और फिर हम जब पढ़ते हैं इंडेंजर्ड स्पीसीज को, तो दीज आर ऑल्सो स्पीसीज विच आर इन डेंजर ऑफ एक्सटिंक्शन एंड द सर्वाइवल ऑफ सच स्पीसीज इज डिफिकल्ट. इट द नेगेटिव फैक्टर्स दैट हैव लेड टू अ डिक्लाइन इन देयर पॉपुलेशन कंटिन्यू टू ऑपरेट, मीन्स कुछ ऐसे स्पीसीज हमारे हैं जो बिल्कुल विलुप्त होने कगार पर हैं, डेंजर मोड में आ चुके हैं. ऐसे स्पीसीज का सर्वाइवल जो है, ऐसे स्पीसीज सर्वाइवल काफ़ी डिफिकल्ट है, क्योंकि कुछ निगेटिव फैक्टर जो हैं, निगेटिव फैक्टर इनके कंटिन्यूटी को प्रभावित कर रहे हैं. ऐसे के कुछ स्पीसीज के जो एग्जांपल हैं, ब्लैक बक, क्रोकोडाइल्स, इंडियन वाइट बेस, इंडियन राइनो, लायंस, टाइल मैक्स, संगाई, ये सब ऐसे कुछ ट्रीज हैं, स्पीसीज हैं जो कि बिल्कुल इंडेंजर्ड मोड में आ चुके हैं, और हमें इनको फिर से एक बार मेंटेन करने की ज़रूरत है.